ठीक। 50-60 हज़ार लगते तो मैं कुछ और भी काम कर लेती, बट पूरे 20 लाख रुपए लगने थे। अब तुम ही बताओ मैं कहाँ से लाती। खैर छोड़ो, तू फालतू में सेंटी हो रहा है। ये बता पहले कौन जाएगा। ठीक है, मैं बताता हूँ तुम्हें। एक मिनट इधर आओ। देख भाई, पहले मैं चला जाता हूँ, उसके बाद तू चला जाना। नहीं यार, पहले मुझे जाने दे, फिर तू चले जाना भाई। अरे बात तो समझ, पहले मुझे जाने दे, उसके बाद तू चला जाना यार। भाई तो मेरी बात सुन यार, मेरा तो पहली बार है, मैंने कभी किया ही नहीं, मुझे जाने देना भाई, फिर तो चले जाइयो। चल ठीक है, पहले तू चला जाना, ठीक है ना। हाँ चल। हम्म